firstly, we now what is chromosome and how chromosome is made up of. Okay. Now, chromosome is a hereditary vehicle. Vehicle का मतलब समझते हो? यानी कि those substance which carry some substance from one place to the another place. यानी एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने वाले को vehicle कहा जाता है. उसी तरह ये जो क्रोमोसोम है ये हेरिडिटरी व्हीकल है यानी कि इट हेल्प टू ट्रांसफर ऑफ द जेनेटिक मटेरियल फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन सो दिस क्रोमोसोम इज अ हेरिडिटरी व्हीकल विच हेल्प इन द ट्रांसफरिंग ऑफ द जेनेटिक material from one generation to the another generation. Now let's see the diagram of the chromosome, how chromosome structure are look like. Now these are the structure of chromosome and we study in the previous class structure of chromosome is how formed in the meiosis. हमने पिछली क्लास में meiosis के बारे में पढ़ा है तो वहां पे हम लोगों ने देखा कि क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर कैसे बनता है ओके नाउ दिस आर द स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम ओके एंड कोई भी चीज हम पढ़ते हैं तो उसके बारे में ये भी जानना जरूरी है कि ये जो क्रोमोसोम आया कहां से और किसने इस शब्द को दिया बिकॉज यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ सकते हैं तो द टर्म क्रोमोसोम वाज गिवन बाय द वेल्डियर इन द ईयर 1888 ओके वेल्डियर Vendier was a scientist who gave the name chromosome in the 1888. When he stained the cells, then he observed a colored substance and he named this colored substance as a chromosome. Okay? इन्होंने जब से ये जब cells को stain कर रहे थे, staining समझते हो? Staining कर रहे थे, तो उस दौरान इसे वहाँ पे कुछ colored substance दिखा और इन्होंने colored substance का नाम दिया chromosome. ठीक है तो क्रोमोसोम का क्रोमा ये तो दो वर्ड से मिलकर के बना है एक क्रोमा और दूसरा सोमा ओके क्रोमा का मतलब होता है कलर एंड सोमा मींस द स्ट्रक्चर और द सब्सटेंस ओके कलर स्ट्रक्चर और कलर सब्सटेंस व्हिच इज कॉल्ड द क्रोमोसोम एंड दिस टर्म वाज गिवन बाय द वेल्डियर When he is staining the cell, then he observed the color substance and he named this color substance as a chromosome in the year 1888. Now, during the interphase stage, the structure of the chromatin chromosome are a thread-like structure, but is in coiled form structure. In the meiosis, we have seen that interphase mein coiled-like structure tha, thread ki jaise, dhaage ki jaise coiled-like structure tha. And during the metaphase stage, it is बिल्कुल clear that it arranged on the equatorial plate and like formed like these structures. Okay, इस तरह का structure था equatorial plate पे इस तरह से था ना? ये इस तरह से metaphase के दौरान ये clear था. Now this chromosome structure are made up of three parts. That is the outer layer is the pellicle. It is the pellicle. Here the DNA these are the structures of the DNA These are the structures of DNA. And between these fluid-filled substance, that is the matrix, is present inside the pellicle of the chromosome, like this. In this, some organic substances also dissolve. Structures of chromosome.
structure of chromosome. Okay. Now these are the structure of chromosome, and is in which the outer layer is called the pellicle. It is a pellicle, and it is made up of a histone protein. It is made up of histone protein, and it is not genetics. Okay, it is not inherit generation after generation, and it no important, no play any role to transferring of the character, genetic character. It is made up of histone protein. Okay, it is the outer cover of the chromosome. Inside this, a fluid filled substance, that is the matrix. This matrix having some inorganic substance as also also present in dissolved form. Okay, in which the DNA are floated. जिसमें DNA क्या होता है, तैरता रहता है. Matrix is also not a part of the genetics, because it having no storehouse of the character. Next, third is the DNA. DNA is the storehouse of genetic character. Okay, it is the storehouse of character. Okay. Now here DNA is completely in protective environment. It is present in the matrix in floating form and covered outside with the help of pellicle, which is of histone protein. Okay. Now the chromosome जो है वो तीन चीजों से मिलके बना हुआ है. पहला है पेलिकल, जो कि क्रोमोजोम का आउटर कवर है. दूसरा है मैट्रिक, जो एक फ्लूइड फिल्ड सब्सटेंस है, जिसमें कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, कुछ केमिकल्स भी घुले हुए हैं. ठीक है, जिसमें कि डीएनए तैरता हुआ रहता है. तीसरा है डीएनए. तो इससे पहले जो पेलिकल है, ये हिस्टोन प्रोटीन का बना हुआ होता है. इसमें कोई जेनेटिक कैरेक्टर, कोई भी ऐसा कैरेक्टर मौजूद नहीं है जिससे कि अगर ये वाला पार्ट किसी में चला जाए तो पेरेंट्स का कैरेक्टर शो हो पाए. ओके, तो ये जेनेटिक्स का पार्ट, मतलब जेनेटिक्स में तो हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन ये ऐसा कोई इस कैरेक्टर इसमें नहीं है जो कि अगर पेरेंट्स या ऑफस्प्रिंग में जाए तो पेरेंट का कोई भी कैरेक्टर ये शो कर पाए. मैट्रिक्स में भी कोई ऐसा कैरेक्टर नहीं है, लेकिन डीएनए है जो कि स्टोर हाउस ऑफ द कैरेक्टर है. यही जो डीएनए है, यही डीएनए एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाता है तो कैरेक्टर शो करता है. ठीक है, तो डीएनए को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाने के लिए किसी चीज की आवश्यकता. जैसे हम लोगों को, अगर अररिया से हम लोगों को दिल्ली जाना है, पटना जाना है, तो हम किसके तो जाएंगे, बाय द ट्रेन, बाय द बस जाएंगे. कोई ना कुछ सवारी चाहिए हम लोग को जाने के लिए, तो हम तो पैदल तो नहीं जा सकते हैं. हाँ, जल चढ़ाने जाना होगा तो वो अलग बात है कि एक महीना भी लग सकता है तो चले जाएंगे. ठीक है, तो लेकिन जनरली हमें व्हीकल की जरूरत पड़ेगी एक जनरेशन, एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए. उसी तरह यहाँ पे भी डीएनए को जाने के लिए, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाने के लिए एक व्हीकल की जरूरत पड़ती है, एंड दिस व्हीकल इज अ क्रोमोजोम. ओके, इट इज अ हेरिडेटरी व्हीकल. हेरिडेटरी का मतलब हुआ कि जो पेरेंट्स वाले, जो पेरेंट्स में जो जीन्स प्रेजेंट है, दे आर इनहेरिट, दे आर पास्ड फ्रॉम पेरेंट्स टू द ऑफस्प्रिंग. ठीक है, तो ये उनको पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में लेके जा रहा है, इसलिए इसको हेरिडेटरी व्हीकल बोलते हैं. ओके, तो इस तरह से जो डीएनए है प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट में रहता है. अगर ये चीजें नहीं रहेगा, डीएनए मान लो ये इस तरह से रहेगा, तो ये इसको मानो कभी चोट लग गया तो डीएनए डैमेज हो सकता है, डीएनए खराब हो सकता है. तो इसलिए इसको नेचर ने एक कवर से घेर दिया, और इसको क्या कहा है, क्रोमोसोम. क्रोमोसोम आर प्रेजेंट इनसाइड द न्यूक्लियस ऑफ द सेल. क्रोमोसोम कहाँ प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में, सेल के न्यूक्लियस में. अगर कभी भूल भी जाओ तो वो लास्ट वाला डायग्राम जो मियोसिस में हमने पढ़ाया था, लास्ट वाला टीलोफेज वाला डायग्राम याद करना. टीलोफेज में ऊपर की साइड न्यूक्लियस था, नीचे की साइड न्यूक्लियस, एक न्यूक्लियस डिवाइड हो गया था कैरियोकाइनेसिस के बाद, और उसमें एक क्रोमोसोम था वन पेयर, एंड वन पेयर नीचे क्रोमोसोम था. तो क्रोमोसोम हमेशा कहाँ होगा, न्यूक्लियस, सेल के न्यूक्लियस में प्रेजेंट. ओके, क्रोमोसोम इज मेड अप ऑफ पेलिकल, मैट्रिक्स एंड डीएनए. डीएनए इज अ स्टोर हाउस ऑफ द कैरेक्टर, एंड क्रोमोसोम इज द हेरिडेटरी व्हीकल, एंड दिस टर्म वाज गिवन बाय वेल्डियर इन द 1880s. ओके, नाउ इट्स नेम्ड गलक्रोमा एंड
एंसोमा मीन्स द सब्सटेंस, इट मीन्स द कलर सब्सटेंस को हम क्या कहेंगे, क्रोमोसोम। यानी ऐसा वेल्डियर ने कहा था कलर सब्सटेंस को देख के कि ये क्रोमोसोम है जिसके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं। डीएनए जो है, डीएनए आर कंपोज्ड ऑफ थ्री मियोटिस, इट इज अ पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन। ये जो डीएनए है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियस जिसको कहते हैं, तो ये जो डीएनए है, ये डीएनए पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, ठीक है। यानी ये न्यूक्लियोटाइड का बहुत सारा न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे में कंबाइन करके एक लंबा सा चेन बनाता है, या पॉली का मतलब सो मैनी न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड हम बताएंगे कि कैसे बनता है, ठीक है। तो बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ करके पॉली न्यूक्लियोटाइड बनाते हैं, और इसी स्ट्रक्चर को हम लोग डीएनए कहते हैं। तो जो डीएनए होता है ये तीन मियोटिस का बना हुआ होता है, ठीक है। ये पहला होता है फॉस्फेट, दूसरा होता है पेंटोज सुगर, और तीसरा होता है एन टू बेस। ओके, डीएनए तीन न्यूक्लियोटाइड, तीन चीज से मिलके बनता है, तीन मियोटिस से मिलके बनता है, एक फॉस्फेट, दूसरा पेंटोज सुगर, तीसरा नाइट्रोजन बेस। हम एक न्यूक्लियोटाइड बना के दिखा रहे हैं। नाइट्रोजन बेस किस क्या दो तरह का होता है, एक होता है प्यूरीन, दूसरा पायरिमिडीन। प्यूरीन जो है वो दो तरह का होता है, एडिनिन एंड गुआनिन, और पायरिमिडीन साइटोसिन एंड थायमिन होता है। इन द केस ऑफ डीएनए एडिनिन गुआनिन थायमिन एंड साइटोसिन, बट इन द डीएनए जब हम लोग आरएनए में पढ़ेंगे तो वहां पे जो थायमिन होगा उसकी जगह पे यूरासिल होता है, ये हमेशा याद रखना है। और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है कि डीएनए में थायमिन होता है तो आरएनए में इसकी प्लेस पे क्या होगा, यूरासिल होगा, तो ये हमेशा याद रखना है। तो हम एक मियोटिस का स्ट्रक्चर, एक न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। इट इज मेड अप ऑफ पेंटोज सुगर, इट मींस की 5 कार्बन, पेंटोज सुगर में 5 कार्बन ये हो गए, ठीक है। एक फॉस्फेट लगा होगा यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे एक नाइट्रोजन बेस एडिनिन, ठीक है। ये हुआ न्यूक्लियोटाइड। और चूंकि जो ये डीएनए होता है वो ऑलवेज डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, ठीक है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, तो ये क्या करेगा, ए जो है पेयरिंग करेगा अगर थायमिन, क्योंकि देखो प्यूरीन हमेशा पायरिमिडीन से पेयरिंग करेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है कि प्यूरीन हमेशा पायरिमिडीन, यानी ए है तो टी से और जी है तो सी से। अगर अगर याद ना रहे तो ये याद रखना है, जी सी ए टी कंबाइन करेगा, ये ध्यान याद आ जाएगा, ए टी के साथ कंबाइन करेगा, तो इसी तरह से इधर भी पेंटोज सुगर होगा। बट एक चीज और यहाँ पे बता दें, डीएनए की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है वो एंटी पैरेलल कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, यानी कि यदि एक हेलिक्स 5-3 है तो दूसरा क्या होगा, 3-5। अगर ये एक न्यूक्लियोटाइड है तो इसका अपोजिट वाला जो न्यूक्लियोटाइड होगा वो कैसा होगा, जस्ट अपोजिट होगा कि नहीं होगा, होगा यहाँ पे इस तरह से टी लगा होगा, यहाँ पे फॉस्फेट लगा, ग्रुप लगा होगा, इधर फॉस्फेट ग्रुप लगा होगा, इस तरह से ये क्या बन गया, एक न्यूक्लियोटाइड, एक न्यूक्लियोटाइड। इसी तरह से यहाँ क्या होगा, इसी तरह से ये जुड़ता जाएगा, ये यहाँ पे जुड़ता फॉस्फेट से जुड़ता जाएगा, और यहाँ पे बेस पेयर से जुड़ता जाएगा, और ये चेन बनाता जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड जब आपस में जुड़ेंगे तब जाकर के डीएनए का स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है। क्योंकि हम लोग डीएनए जब पढ़ेंगे तो डीएनए के डिटेल में जाएंगे, तो हम लोग पढ़ रहे हैं क्रोमोसोम एंड द टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम। तो यहाँ पे हम लोग क्रोमोसोम की बात करते हैं, क्योंकि बेसिक था और यहाँ से ऑब्जेक्टिव आ सकते हैं, इतना जानना जरूरी है। तो ये हो गया क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर। अब हम लोग नहीं देखते हैं टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम, कितने तरह का क्रोमोसोम होता है। नाउ लेट्स सी हियर द टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम, टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम। एक होता है मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, दूसरा सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, तीसरा होता है
एंडोसेंट्रिक क्रोमोसोम, चौथा होता है एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम और पांचवा होता है एसेंट्रिक क्रोमोसोम। एसेंट्रिक नाउ दीज आर द फाइव टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम, ओके, फाइव टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम ऑन द बेसिस ऑफ सेंट्रोमेयर्स, ऑन द बेसिस ऑफ सेंट्रोमेयर, सेंट्रोमेयर समझ गए हो? हेयर हेयर, दीज आर द सेंट्रोमेयर्स, ये जो है ये है सेंट्रोमेयर, सेंट्रोमेयर। अब समझ आए सेंट्रोमेयर क्या है? हम इस तरह का क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बनाए और बीच में ये वाला जो पार्ट है ये जो है ये क्या कहलाया? सेंट्रोमेयर कहलाया, ठीक है। तो सेंट्रोमेयर कोई दिक्कत नहीं है। तो ऑन द बेसिस ऑफ सेंट्रोमेयर क्रोमोसोम आर फाइव टाइप्स। फर्स्ट इज मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक एंड एसेंट्रिक क्रोमोसोम। ओके, नाउ लेट्स वन बाय वन सी द स्ट्रक्चर ऑफ द दिस टाइप ऑफ द क्रोमोसोम। सबसे पहले इतना ये तुम लोग ड्रॉ कर लो, उसके बाद नेक्स्ट एक बाय एक तुम लोग पढ़ते हैं। नाउ सी द टाइप्स ऑफ द क्रोमोसोम, दैट दीज आर द टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक और एसेंट्रिक क्रोमोसोम। फर्स्टली वी सी द मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम। मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम having both arm of the chromosome are equal, okay, centromere are present in the middle of the chromosome. Now see these are the chromosomes whose both arm are equal, these and these arm are equal and centromere present in between of this two arms in the middle, centromere present in the middle of the both arm and both arm are equal, so this type of chromosome is called a metacentric chromosome. It means that the metacentric chromosome structure is V-shaped structure. यदि हम इसको bend कर दें तो ये इस तरह का structure बनेगा, बनेगा तो दोनों का arm कैसा है? इक्वल है, यानी जो मेटासेंट्रिक टाइप ऑफ क्रोमोसोम होंगे उसका शेप कैसा होगा? वी सेपरेट स्ट्रक्चर होगा, सिंपली। कोई दिक्कत यहां? मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम बोथ आर्म आर इक्वल एंड विच सेंट्रोमियर प्रेजेंट इन बिटवीन द बोथ आर्म आर इक्वल एंड विच हुज शेप आर वी सेपरेट। ओके, नाउ वी कम्स इन द सब मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक इट मींस कि हियर one arm is shorter than the another arm, okay, jo centromere are somewhat present upper and somewhat present below to the middle region. Now its structure formed the J shaped structure. Now see the diagram here, one arm is longer and another arm is shorter and जो middle वाला centromere है वो थोड़ा सा नीचे या थोड़ा सा ऊपर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो है दोनों arm इसका कैसा है? unequal arm, unequal arm है। अगर हम इसका shape देखें तो देखो कैसा shape बनता है, इसको थोड़ा सा घुमाते हैं, कैसा लग रहा है ये shape? J shape। तो इस तरह का जो मेटा सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर जो होगा वो कैसा होगा? जे सेपरेट स्ट्रक्चर होगा, क्लियर। नाउ इन द टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम, टीलो इट मींस कि द सेंट्रोमेयर प्रेजेंट ऑन द टिप, ओके, एट द टिप। तो ये डायरेक्टली इस तरह से जो क्रोमोसोम्स होंगे, यानी कि इस तरह के क्रोमोसोम्स होंगे, हेयर सेंट्रो सेंट्रो सेंट्रोसोम आर प्रेजेंट, हेयर वन आर्म इज प्रेजेंट, okay, your centromere is present at the tip of the arms. Now this type of chromosome structure is eye like structure, is tarah se lag raha hai eye shaped structure, clear। Acrocentric, acro ka matlab hota hai head, okay, centromere present on the head is called the acrocentric chromosome। Now let's see the structure of the chromosome. Now
like this. Here, it is the centromere. And it is here centromere. Now, acrocentric means the centromere present on the head of the chromosome. Now another is acentric. A matlab centric ka matlab centromere and A matlab absent. Absent of centromere is called acentric chromosome. Yahan yani ke yahan pe jo chromosome honge uspe centromere absent honge. And this type of chromosome are no play any role in the cytology and the genetically. इसका कोई साइटोमेरोलॉजी में या फिर जेनेटिकली इसका कोई यूज नहीं है. ये जो है इस तरह का जो क्रोमोसोम है वो मेज में जो बी क्रोमोसोम होता है उसमें इस तरह का एसेंट्रिक क्रोमोसोम पाया जाता है. मेज में जो बी क्रोमोसोम है दैट आर द एसेंट्रिक क्रोमोसोम. ठीक है, नाउ दीस आर द टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम. फर्स्ट इज द मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम in which both arm of the chromosome are equal and centromere present in between of these two arms. Now their shape is the V-shaped structure. Another is submetacentric chromosome whose arm are unequal, centromere present somewhat upper or somewhat below, which form the J-shaped structure. And another is the telocentric chromosome. Now here the centromere present at the tip of the arms of the chromosome. Now it forms I-shaped structure. And acrocentric chromosome where the centromere present on the head of the chromosome called the acrocentric chromosome. Now next is the acentric chromosome where centromere are absent. Centromere are not present in the acentric chromosome and there are no use of genetically and cytologically. Okay, now in the maze B chromosome are present which is acentric chromosome. Okay, ye ho gaye types of the to humne abhi jo padha ye padha types of chromosome on the basis of presence of centromere, position of centromere. ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे कि टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम ऑन द बेसिस ऑफ द बॉडी फॉर्मेशन. ओके, टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम ऑन द बेसिस ऑफ बॉडी फॉर्मेशन. ओके, नाउ टू टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम आउट 46 क्रोमोसोम आर प्रेजेंट इन द ह्यूमन बीइंग एंड आउट ऑफ 46 क्रोमोसोम two types of chromosome, that is the autosomes and the sex chromosome. Autosomes are 44 autosomes. Now here out of 46, 44 are autosomes and these 44 autosomes are helps in the body formation. Okay, and remaining two are the sex chromosome. Two chromosome are sex chromosome. Now here, if the XX, then it is female. If it is XY, then it is a male. These are the types of the chromosome on the basis of the body formation. Autosomes and the sex chromosome. Autosomes are 44 chromosomes. Now it help in the formation of body organization. And remaining two are the sex chromosome, that is the XX. यदि होगा तो female and if it is XY then it is male. Okay, now chromosome यहाँ पे end होगा. ठीक है, तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, इसको note करना. इसको कहाँ note करना, इसको हो गए types of the chromosome. यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं. आज के लिए इतना ही. In next class we'll discuss about another topic. Okay.